So we are going to start with gallbladder surgery. The first thing that we are going to discuss is congenital anomalies. It's an audio lecture, so kindly sit with your book. Gallbladder में सबसे prominent जो congenital anomaly होती है, that is Monihan hum. Monihan hum is an anomaly. It's not a disorder. It's an anomaly. नॉर्मल एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर थोड़ा सा चेंज हुआ हुआ होता है. तो बेसिकली मोनी हम में होता क्या है, हेपेटिक आर्टरी टॉर्ट्यूरस एंड द कॉमन प्रेजेंटेशन इज टॉर्ट्यूरस कॉमन हेपेटिक आर्टरी इन फ्रंट ऑफ ऑरिजिन ऑफ अ सिस्टिक डक्ट या टॉर्ट्यूरस राइट हेपेटिक आर्टरी एंड शॉर्ट सिस्टिक आर्टरी. क्लिनिकल सिग्निफिकेंस क्या है, यू अ सर्जन शुड बी अवेयर ऑफ दिस वेरिएशन, नहीं तो वो जब सर्जरी कर रहा होगा सिस्टिक्टोमी and he fails to identify this variation tortuous hepatic artery he might cut that artery. So Monihan hums ki वैसे तो अपना कोई symptom cause नहीं करती, लेकिन it can get a surgeon confused because it is a tortuous hepatic artery, it doesn't look like a normal hepatic artery and surgeon might cut it. Now coming to extra hepatic biliary atresia, as the name suggests, extra hepatic. So it is progressive inflammation and destruction of extra hepatic bile duct. Inflammation होती है extra hepatic bile duct की और फिर destruction हो जाती है. दोनों sexes में common है, कोई gender predilection नहीं है, etiology unclear है. Usually it can cause liver failure and the baby may die within 3 years. So it is very fatal disease. Types, तीन types. Type 1, restricted to common bile duct. Common bile duct से restricted होती है. Type 2, atresia of common hepatic duct. Type 3, right and left hepatic duct. So type 1, bile duct. Type 2, common hepatic duct. Type 3, right and left hepatic duct. कुछ कंडीशन एसोसिएटेड होती हैं एक्स्ट्रा हेपेटिक बाइलरी एट्रेजिया के साथ, जैसे कार्डिक एनोमली हो गई, साइटस इनवर्सस हो गया, पॉलीस्प्लीनिया हो गया. Basically, spleen is broken into many small little pieces. So, there are many spleen. If you do ultrasound, you will find many spleen. ये नहीं है कि बहुत सारी spleen बन गई. ये है कि जो बड़ी वाली spleen थी, that is divided into smaller spleens. Absent venous cava would be absent. Clinical feature क्या होंगे? Obviously, जब extra hepatic biliary atresia होगा, तो bile नहीं आएगा. Obstructive jaundice होगा. तो सारे obstructive jaundice वाले symptoms मिलेंगे. Jaundice at birth or within first week, pale stool, dark urine, biliary rickets, severe pruritus, clubbing, skin xanthomas. Surgical option, type 1. Type 1 में क्या effect था? Bile duct effect थी. We do direct Rous and Y hepatojejunostomy. इसमें क्या करते हैं? इसमें hepatic duct को आप direct jejunum से connect कर देते हो. You remove the bile duct and you connect hepatic duct to jejunum. This is direct Rous and Y jejunostomy. Type 2 and type 3 में हेपेटिक डक का इशू था. टाइप 2 में कॉमन हेपेटिक डक एंड टाइप 3 में राइट एंड लेफ्ट हेपेटिक डक. वी डू कसाई प्रोसीजर. कसाई प्रोसीजर में क्या करते हैं, हम डक्स को रिमूव कर देते हैं और स्मॉल इंटेस्टाइन के एक पार्ट को डायरेक्ट लेवर से कनेक्ट कर देते हैं. तो जितनी भी सीक्रेशन होती है लेवर की, वो डायरेक्टली स्मॉल इंटेस्टाइन के थ्रू स्मॉल इंटेस्टाइन में आ जाते हैं. तो यू रिमूव ऑल द डक्स. बेसिकली डक्स का काम क्या है, लेवर से सीक्रेशन स्मॉल इंटेस्टाइन तक लाना. इन कसाई प्रोसीजर हम स्मॉल इंटेस्टाइन को डायरेक्टली लेवर से कनेक्ट कर देते हैं. So for type 2 and type 3 we use Kasai procedure. Or agar Kasai procedure unsuccessful ho, then we do liver transplantation. Post-operative complications kya hoti hain? Bacterial cholangitis ho sakta hai, hepatic fibrosis ho sakta hai, portal hypertension ho sakta hai, variceal bleeding ho sakti hai. Because obviously you are playing with the anatomy of a liver. और जो कसाई प्रोसीजर में जो स्मॉल इंटेस्टाइन लगाई जाती है वो नियर पोर्टल वेन लगाई जाती है, अबव पोर्टल वेन. पोर्टल वेन से थोड़ा ऊपर लगाई जाती है, जिसकी वजह से पोर्टल वेन पर प्रेशर पड़ता है, जिसकी वजह से पोर्टल हाइपरटेंशन और वेरिसल ब्लीडिंग हो सकती है. नेक्स्ट कंजेनाइटल एनोमलीज या कंजेनाइटल डिसऑर्डर, वी हैव कॉलिडोकोल सिस्ट. कॉलिडोकोल सिस्ट इज कंजेनाइटल डायलेशन ऑफ एक्स्ट्रा हेपेटिक एंड इंट्रा हेपेटिक बाइल डक्ट. एक्स्ट्रा हेपेटिक बाइलरी एट्रेजिया में डायलेशन नहीं हो रही थी, फेब्रोसिस एंड डिस्ट्रक्शन हो रही थी. कॉलिडोकोल सिस्ट में कंजेनाइटल डायलेशन हो रही है इंट्रा हेपेटिक एंड एक्स्ट्रा हेपेटिक डक्ट की.
प्रोडोनी क्लासिफिकेशन क्लासिफाइड कॉर्टिकल सेल्स इनटू फाइव टाइप। टाइप वन इज कंजेनाइटल डायलेशन ऑफ ओनली एक्स्ट्रा हेपेटिक बाइल डक्ट एंड दिस इज द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ कॉर्टिकल सेल्स। तो टाइप वन सिर्फ एक्स्ट्रा हेपेटिक डक होती है। टाइप टू डायवर्टिकुलम ऑफ कॉमन बाइल डक, कॉमन बाइल डक की डायवर्टिकुलम हो रही है। सो टाइप वन एक्स्ट्रा हेपेटिक, टाइप टू कॉमन बाइल डक, टाइप थ्री सिस्टिक डायलेशन ऑफ इंट्रा ड्यूडेनल पोर्शन ऑफ कॉमन बाइल डक। कॉमन बाइल डक जब ड्यूडेनम में जाती है अटैच होती है, वो ड्यूडेनम के अंदर थोड़ा वॉल में जाती है, उस जो अंदर वॉल में जा रही है उसकी डायलेशन इज टाइप थ्री। टाइप फोर इज डायलेशन ऑफ बोथ एक्स्ट्रा हेपैटिक एंड इंट्रा हेपैटिक। एंड टाइप फाइव जिसका दूसरा नाम कैरोलीज डिजीज है, दैट इज डायलेशन ऑफ इंट्रा हेपैटिक ओनली। सो टाइप वन एक्स्ट्रा हेपैटिक की डायलेशन है सिर्फ, टाइप फाइव इंट्रा हेपैटिक की डायलेशन है। टाइप फोर दोनों एक्स्ट्रा हेपैटिक इंट्रा हेपैटिक की डायलेशन है। टाइप टू और टाइप थ्री कॉमन बाइल डक्ट की डायलेशन है। टू जो है वो इन जनरल कॉमन बाइल डक्ट की डायलेशन है, टाइप थ्री उस कॉमन बाइल डक्ट की डायलेशन है जो ड्यूडेनम में इंसर्ट हो रहा है। कैरोलीज डिजीज दो टाइप की होती है, जो कि टाइप फाइव कॉलिटोकल सिस्ट होती है। प्री पोर्टल फिब्रोटिक टाइप दैट इज कॉमन इन चाइल्डहुड एंड यूजली एसोसिएटेड विद बाइलरी स्टेसिस एंड स्टोन फॉर्मेशन, एंड सिंपल टाइप दैट यूजली अकर आफ्टर चाइल्डहुड एंड इट इज ऑल्सो एसोसिएटेड विद एब्डोमिनल पेन एंड बाइलरी सेप्सिस। अगर हम कॉलिडोकोल सिस्ट की ट्रीटमेंट की बात करें तो ट्रीटमेंट है रेडिकल एक्सीजन ऑफ द सिस्ट। सबसे पहले तो आपको सिस्ट को रिमूव करना है, उसके बाद आपको जाहिर सी बात है जब आप सिस्ट रिमूव करेंगे तो आपका बाइलरी ट्रैक जो है वो हिल जाएगा। तो यू हैव टू रिकंस्ट्रक्ट द बाइलरी ट्रैक बाय राउस एंड वाई हेपेटोजिजियोस्टोम, यानी कि हेपेटिक डक को आप जो है वो अटैच कर देते हो जिजनम से। सो यू रिकंस्ट्रक्ट द बाइलरी ट्रैक। सो दिस वॉज ऑल अबाउट द कंजेनाइटल एनोमलीज ऑफ गॉल ब्लैडर सर्जरी। इन नेक्स्ट गॉल ब्लैडर सर्जरी वी विल बी डिस्कसिंग गॉल स्टोन एंड कॉलिडोलिथियासिस। थैंक यू।